फ्रेंड, ये हैं लहसुन के छिलके। तो लहसुन के छिलकों को कभी नहीं फेंकना चाहिए। ये ज़बरदस्त एक होम रेमेडी बन के तैयार होती है। तो अगर आजकल वायरल बहुत ज़्यादा चल रहा है, रेनी सीजन है, तो सर्दी, खांसी, जुकाम, फीवर बहुत ज़्यादा लोगों में हो रहा है। आप क्या करें, इन लहसुन के छिलकों को ना फेंकें। रात में सोते समय इसकी चाय बनाएं। अच्छे से इसको उबाल लें, पानी में खूब पका लें और फिर चाय जैसी जब बन के तैयार हो जाए तो चाय की तरह सोते टाइम आप पी लें, तो आपकी सर्दी, जुकाम, खांसी, फीवर कैसा भी होगा, आपका बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगा। आप स्वस्थ हो जाएंगे। बाय, टेक केयर।